क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे महंगा जहाज किस इंसान के पास है? आपको मुकेश अंबानी के प्राइवेट जहाज के बारे में तो पता ही होगा, जिसकी कीमत 400 करोड़ से भी ज्यादा बताया जाता है। लेकिन दोस्तों, दुनिया में एक ऐसा भी इंसान है, इससे कई गुना महंगा भी उसके पास जहाज है। चलिए फिर जानते हैं। दोस्तों, ये इंसान और कोई नहीं, सऊदी अरबिया के प्रिंस हैं। इनकी जहाज आसमान में उड़ते वक्त किसी 5 स्टार होटल से कम नहीं है। ये दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे महंगा प्राइवेट जहाज है। ये जहाज इतना बड़ा है कि घोड़े और इस्तेमाल के रखने के लिए जगह भी बनाया गया है। आपने तो दुनिया में कई अमीर लोगों को प्राइवेट जेट चलाते हुए देखा ही होगा, जो कि आकार में छोटे प्लेन होते हैं, लेकिन इन्होंने एयरलाइंस के द्वारा इस्तेमाल किया गया दुनिया का सबसे बड़ा पैसेंजर प्लेन को ही अपना प्राइवेट जहाज बना लिया, जो कि ये जहाज 550 मीटर लंबा है। गाइस, इस प्लेन की कीमत 3000 करोड़ से भी ज्यादा है।